إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحمن على العرش استوى وقال الحق سبحانه وتعالى الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمده ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم لائق التكريم سامعنا مكرم اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق مالک اور رازق ہیں اللہ خالق کل شیء ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین قل اللہم مالک الملک اس مالک الملک کی شان اور عظمت یہ ہے کہ اس نے دو دنوں میں زمین کو بنایا اپنی مشیت کے ساتھ قُلْ أَإِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادَ ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ دو دن میں زمین کو بنایا وَجَعْلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِن فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي أَرْبَعَةِ اَيَّامِ مالک الملک نے پھر اس میں جو خزانے رکھنے تھے جو برکتیں رکھنی تھی اور اس کو انسانیت کے لیے ہموار کرنے کے لیے اس میں میخیں گاڑی جن کو آج پہاڑوں کا نام دیا جاتا ہے ایک دوسری جگہ اللہ عزوجل فرماتے ہیں
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. چار دنوں میں یہ زمین کے معاملات سے اللہ ذو الجلال جب ان کو مکمل کیا، ثم استوى الى السماء وهي دخان وقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين. دو دنوں میں اللہ عز و جلال نے آسمانوں کو بنایا، سات آسمان اور سات زمینیں بنائیں. والارض بعد ذلك دحاها، پھر اللہ عز و جلال نے اس زمین کو برابر کر کے اس قابل بنایا کہ یہاں کوئی بس سکے. مالک الملک کن کہہ کے بھی سب کچھ بنا سکتے ہیں، لیکن مالک الملک نے تخلیق کے ان مدارج کا تذکرہ کیا ہے. جنت و جہنم بھی بنائی، اور سب سے پہلا انسان آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پوری کائنات سے اپنی مبارک مٹھی میں مٹی لی اور آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو بنایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لما خلق اللہ الخلق قبض من جميع الارض، اللہ عز و جلال جب بنانے لگے، انسانیت کی تخلیق کرنے لگے، تو پوری زمین سے اپنی مبارک مٹھی میں مٹی لی، اور مٹیوں کا تین رنگ تھا. خلق آدم من ثلاث ترابات، آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو تین قسم کی مٹیوں سے پیدا کیا گیا، سودا کالی مٹی سے، بیضا سفید مٹی سے، حمرا سرخ مٹی سے، اور تیسری روایت کے الفاظ ہیں فجاء بنو آدم على قدر الارض. چونکہ اللہ عز و جلال نے مختلف مٹیوں کا ایک مجموعہ بنایا، اس لیے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد، ان کی صلاحیتیں، ان کی عادات و اطوار اور ان کی طبیعتیں بھی اسی طرح مختلف ہیں. منہم الخبیث والطیب، آدم کی اولاد میں کچھ پاکیزہ رہنا پسند کرتے ہیں، کچھ خباثت کو پسند کرتے ہیں. منہم السہل والحزن، کچھ لوگ ہر وقت حشاش بشاش رہتے ہیں، اور کچھ لوگ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی غم میں ڈوبے رہتے ہیں. منہم الاحمر والابیض والاسود وبین ذلك، کسی کا رنگ صرف سفید ہے، کسی کا رنگ سیاہ ہے، اور کسی کا سرخ ہے، اور کسی کو اللہ نے مختلف رنگوں کو ملا کے بنایا ہے. تو ہر وہ عادات و اطوار جو انسان کو آج نظر آتی ہیں، اللہ عز و جلال نے ہر قسم کی اشیاء کو انسان میں ودیت کیا، لیکن پھر اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، راہ راست پہ لانے کے لیے، سیدھا رخ دینے کے لیے اللہ عز و جلال نے انبیاء کو بھیجا. سب سے پہلے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو ابھی روح نہیں پھونکی تھی جب اللہ عز و جلال نے بنایا. فجعل ابلیس یطیف به، جنت میں یہ بڑا ڈھانچہ جب نظر آیا، ابلیس نے چکر لگایا اور کہتا ہے یہ کیا. فلما رآہ اجوف،
सही मुस्लिम की रिवायत है, जब देखा कि एक ऐसी चीज़ बनाई जा रही है जिसका पेट भी है, तो कहने लगा अन्नहु खुलिक खल्कन ला यतमालक, जब तक इंसान के साथ पेट रहेगा ये अपने आप ही कंट्रोल नहीं कर पाए। और हाकिम की रिवायत के अल्फाज हैं ज़फ़रतु बे, शैतान के उठा मैं कामयाब हो गया। अल्लाह का हुक्म था, मशीयत थी, आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने दुनिया में उतार लिया, हव्वा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी दुनिया में उतार दिया, और कुछ रूल एंड रेगुलेशंस दिए कि अब इस जन्नत में वापस आने के लिए आपकी औलाद को ये और ये काम करने होंगे और इन इन कामों से बचना होगा। और एक खूबसूरत किस्सा जो कुरान ने बयान किया है, जो मुख्तलिफ असबाब से लबरेज है, कि जिस तरह शैतान ने आपको वरगलाया ये कहकर हल अदुल्लुक अला शजरतिल खुल्द व मुल्क ला यबला, कि आप समझते हैं कि हमेशा हमेशा यहां रहें, ऐसी बादशाही में रहें जो कभी जायल ना हो, तो फिर इस दरख्त का फल खा लो। ये धोखा था शैतान का, जिस धोखे में आके ये भूल हुई सईदुना आदम अलैहिस्सलाम से, नतीजतन उस फल को खाने से जिसके बारे में अल्लाह ने मना कर दिया था कि इसका फल नहीं खाना, इसके करीब नहीं जाना, तो अल्लाह हज़रत जलाल ने ज़मीन में उतार दिया। मखलूक को ये बुनियादी तौर पर ही सबक दे दिया कि जिस चीज़ से मना कर दिया है उसके करीब नहीं जाना, और अगर मना करदा चीज़ों से आप बाज रहेंगे तो फिर ठिकाना जन्नत ही है, फिर उसमें आपको परेशान नहीं होना चाहिए। अल्लाह हज़रत जलाल ने इंसानियत के चार घर बनाए हैं, हर घर दूसरे से बड़ा है। एक वो घर है जिसको माँ का पेट कहते हैं, जिसमें सिर्फ 9 महीने इसलिए रहना होता है। एक वो घर है जो इससे भी बड़ा है जिसको दुनिया कहते हैं, अमारु उम्मती मा बैन सित्तीन इला सबईन, जिसमें उम्मत की उम्र की रेशो 60 से 70 साल है, कुछ लोग ज़्यादा भी ज़िंदगी गुजारते हैं लेकिन पूरी उम्मत की रेशो ये है 60 से 70 साल से ज़्यादा नहीं है। पहले घर में इंसान को होश नहीं होती, दूसरा घर ये इम्तिहान का घर है, एक तीसरा घर इससे भी बड़ा है जिसको कब्र और बरज़ख कहते हैं, कितने हजार साल हैं ये मेरे रब के इलम में है, हमारे इलम में नहीं है। ये तीसरा घर दूसरे घर की कारगुजारी का पहला नतीजा और पहला स्टेप है, इम्मा रौदतु मिन रियादिल जन्ना अव हुफ्रतु मिन हुफरिन नार, या ये जन्नत का बागीचा है या जहन्नम का एक गड़ा है। अल्लाह हम सबको महफूज रखे। एक चौथा घर है जो असली घर है, जो कयामत के बाद होगा, इम्मा जन्ना अव नार, या जन्नत या जहन्नम। और ये इसकी मुद्दत कितनी है, जिस तरह पहले घर की मुद्दत 9 माह है, दूसरे की मुद्दत 60 से 70 साल है, तीसरे की मुद्दत हजारों साल है, अल्लाह ही जानता है, लेकिन आखिर कयामत आएगी। कयामत के बाद जो घर मिलने वाला है वो हमेशा हमेशा के लिए है, अबदल आबाद है, उसके बारे में मेरी और आपकी सोच वहां तक परवाज ही नहीं कर सकती, जब वो खत्म ही नहीं होने वाला। अल्लाह के रसूल ने फरमाया था अगर क़यामत के दिन किसी को मौत आती तो अल्लाह एक जानवर की शक्ल में मौत को ला के जन्नत और जहन्नम के दरमियान ज़िबा करवा देंगे।
अगर किसी को खुशी से मौत उस दिन आती तो जन्नतियों को मौत आती कि आज मौत ज़िबा हो गई है और आज के बाद हमें कभी मौत नहीं आएगी। और अगर किसी को गम से मौत आती तो जहन्नमियों को मौत आती कि आज मौत ज़िबा होगी है तो मौत तो आनी नहीं, हमें हमेशा जहन्नम में रहना पड़ेगा, लेकिन मौत जो है वह ज़िबा हो चुकी होगी। इसकी तफसीलात इंशाल्लाह इन चार घरों की किसी जुमे में बयान करेंगे। मैं आज जिस मौजू पे बात करना चाहता हूं, ये जो आखिरी घर है ये मेरे रब ने अपने हाथों से बनाया है। खलक अल्लाहु जन्नत अदनिन बियदी, मेरे मालिक ने अपने हाथों से, मुबारक हाथों से बनाया है। इस घर के और कब्र के दरमियान एक मुश्किल तरीन घड़ी है जिसको कयामत कहते हैं। इस मुश्किल तरीन घड़ी की बाबत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सतुहशरून यौमल कियामति हुफातन उरातन गुरलन बुहमन। दुनिया में अगर तुम दो दो लाख की जूती पहनते हो, कयामत को हर शख्स पांव से नंगा होगा। दुनिया में महंगे महंगे ब्रांड इस्तेमाल करते हो लिबास के, कयामत को हर इंसान के ऊपर कोई कपड़ा नहीं होगा बगैर लिबास के होगा। दसियों पहलू इख्तियार करते हो अपने बालों की आलाइश और पुलाइश पे, लेकिन कयामत के दिन ये बिखरे हुए बाल होंगे। जिस तरह इंसान पैदा होता है उसी तरह बगैर खतने के होगा, और हालत यह होगी कि लोग इस तरह गिरे पड़े होंगे कल फवाशिल महसूस, जैसे पतंगे गिरे होते। आज एक घंटा बाहर धूप में खड़े होकर देखिए कि इंसान झुलस जाता है। वो दिन जो 50,000 साल का दिन होगा, जिस दिन सूरज इतना करीब होगा, यकूनु नासु अला कदरी आमालिहिम फिल अरक, लोग पसीने में शराबूर होंगे, पसीना इतना जिस्म से निकलेगा, इतना निकलेगा कि किसी के टखने तक पसीने का पानी होगा। दिनों में यबलुगु इला रुकबतैन, किसी का पसीना गिर गिर के उसके घुटने तक आ जाएगा। मिन्हुम मन यबलुगु इला हिक्वाई, और किसी का पसीना उसकी कमर तक आ जाएगा। वमिन्हुम मन युल्जिमुहुम इल्जामा, और कुछ पसीने में इस तरह होंगे कि उनके मुंह तक उनका पसीना आ चुका होगा। हत्ता यज़हब अरक़ुहुम फिल अर्ज़ 70 ज़िरा, कुछ ऐसे बदबख्त होंगे कि 70 हाथ पसीने में वो डुबकियां खा रहे होंगे। एक ही रास्ता है इस मुश्किल और हौलनाक कैफियत से बचने का, एक ही रास्ता है कि वो वक्त जो 50,000 साल का है काफिरों के लिए, अल्लाह मोमिनों के लिए तो उसे मुख्तसर कर देंगे, जैसा कि सैयदुना अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि कितना बड़ा ये दिन है। मुस्तद अहमद की रिवायत है, इन्नहु युखफ्फु अलल मुमिन हत्ता यकून अखफ अलैहि मिन सलातिन मक्तूबतिन युसल्लीहा फिद दुनिया। 50,000 साल का दिन काफिरों के लिए होगा, लेकिन बाज ऐसे अल्लाह के प्यारे होंगे कि उनके लिए दिन उतना ही होगा जितना एक नमाज से दूसरी नमाज का वक्त दुनिया में होता है, मोमिन को इतना ही महसूस होगा। लेकिन कौन से मोमिन, जिनको अल्लाह जलाल ने अपने अर्श के साए के लिए चुन लिया होगा। अल्लाह का अर्श, सातों जमीनें और सातों आसमानों को अल्लाह ने बनाया, 14 तबक। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जमीन से आसमान तक का फासला 500 साल का है,
और इसी तरह सातों आसमानों का, हर आसमान का फासला है। सातों आसमानों के ऊपर अल्लाह जलाल ने जो कुरान में फरमाया है कुर्सी है, और उसकी और उसके ऊपर जो पानी है 500 साल का फासला है, और पानी पर अल्लाह का अर्श है और अल्लाह अर्श पर मुस्तवी हैं, बुलंद हैं, कायम है। सिलसिला सहीहा की रिवायत है, सैयदना अबू ज़र फरमाते हैं, दखलतुल मस्जिद अल हराम फरअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहदा। मैं मस्जिद हराम में गया, मैंने सैयदुल मुरसलीन को अकेले बैठा पाया। फजलस्तु इलैहि, में फौरन आपकी खिदमत में हाजिर हो गया। मैंने एक सवाल किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, آيات نزلت عليك أفضل। सर ताजी रसूल, एक बात तो बताइए, आप पर सबसे बड़ी फजीलत वाली आयत कौन सी नाजिल होगी? आपने फरमाया आयतुल कुर्सी। ये वो आयतुल कुर्सी है कि अगर फर्ज नमाज के बाद कोई पढ़ लेता है, لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت, उस मोमिन और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत का पर्दा हायल होता है, जिस दिन आंखें बंद होंगी ये जन्नती मेहमान होगा। फिर आपने फरमाया, السماوات السبع, सातों आसमान, उनकी हैसियत कुर्सी के मुकाबले में ये है क्योंकि आसमानों के ऊपर कुर्सी, फिल कुर्सी का हलकतिन मुल्कातिन भी अर्दी फुला, एक छोटी सी अंगूठी को एक खुले मैदान में रखा जाए तो अंगूठी नजर आएगी। जिस तरह ये अंगूठी एक खुले मैदान में रखी जाए, इस तरह सातों आसमान जो है ये कुर्सी के मुकाबले में इतने छोटे हैं। वफ़ज़लुल अर्शी अला कुर्सी कफ़ज़्ल फ़ुलातिन कफ़ज़्ल तिल्क अल-फ़ुलाति अला तिल्क अल-हलक़ा, जिस तरह सातों आसमान और कुर्सी का मुकाबला है, फरमाया अल्लाह का आर्श कुर्सी से इतना बड़ा है जितना ये मैदान उस अंगूठी के मुकाबले में बड़ा है। और अल्लाह ज़ुल्जलाल आरश पर मुस्तवी हैं, ला यख्फा अलैहि खाफिया। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत के अल्फाज है, ला यख्फा अलैहि शैउन मिन अमालिकुम, अल्लाह आरश पर है लेकिन आपका कोई भी अमल उस पे मख्फी नहीं, एक एक चीज को वो जानता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर जो कुरान उतरा है, जब से उम्मत ने मुंह फेरा है इस कुरान से, जिल्लत और रुसवाई उसका सबब बना है, जिसको अल्लाह का ही पता नहीं। अल्लाह जलाल ने एक नहीं सात मरतबा कुरान में इसका तस्करा किया है, और रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह अर्श पर मुस्तवी हैं, बुलंद हैं, कायम हैं। सुम्मस्तवा अलल अर्श, एक नहीं सात मरतबा इसका तस्करा है, और कुरान मजीद में 21 मरतबा लफ्ज़ अर्श इस्तेमाल हुआ है। और कुरान यह भी कहता है, इलैही यसअदुल कलिमु तय्यिब वल अमलु सालिह यरफ़ऊ, पकीज़ा चीजें आसमान की तरफ चढ़ती हैं, अल्लाह के पास जाती हैं। अच्छे बोल और अच्छे कलिमात भी अल्लाह के पास फरिश्ते लेके जाते हैं। तअउजुल मलाइकतु वर्रूह, फरिश्ते और जिब्रील अमीन जमीन पे उतरते भी हैं तो वापस अल्लाह के पास जाते हैं। लेकिन ताज्जुब इस बात का है, जिस शख्स को अल्लाह की मारिफत नहीं, वो अल्लाह के अहकामात की मारिफत क्या हासिल कर सकता। किसी ने यही कह दिया कि अल्लाह जलाल नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक,
किसी ने मानने से इनकार कर दिया, जैसे मुल्हिदीन आज ये कहते हैं, कुरान ने उनको तहरीय कहा है, वमा युहलिकुना इल्ला दहर, कहते हैं बस दुनिया का एक निज़ाम है, एक मरता है तो वो रूह किसी और में चली जाती है। ये तहरियों का दीन है जिसको अल्लाह जलाल और अल्लाह के प्यारे महबूब ने पेश किया। किसी ने ये कहने में भी जुर्रत की, उसे कोई हया नहीं आई, वो कहने लगा अल्लाह की जात को मानते हैं लेकिन वो आदम की शक्ल में थे, इसीलिए तो आदम को फरिश्तों ने सजदा किया। आज लोग इस फिक्र को पेश करने वाले को भी मौलाना रूमी कहते हैं। किसी ने इससे आगे भी कहने में कोई आर महसूस न की और कहा कि हम मानते हैं अल्लाह की जात है लेकिन अल्लाह की जात मदीने में उतर आई थी मोहम्मद मुस्तफ़ा की शक्ल में, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। और यही बात जो है आप किताबें पढ़ के देखें, दीवाने फरीद हो या इस तरह की किताबों में यही कुछ लिखा जाता है। इसको अल्लाह की मारिफत नहीं है कि अल्लाह हज़रत जलाल ने कुरान में क्या फरमाया है और हदीस क्या कह रही है। और किसी ने इससे भी आगे बात कह दी, कहा जो कुछ तुम्हें नजर आता है ये अल्लाह का अक्स ही है, अल्लाह हर चीज में मौजूद है। और किसी ने तो मन घड़त बातें करके कि किसी का दिल न तोड़ना इसमें अल्लाह रहता है, ये सब खिलाफ शरीयत बातें हैं जिसकी कोई कुरान और सुन्नत की तरीक नहीं। और बाद ऐसे भी बदबख्त आए जिनको कहते हुए कोई शर्म और हया ना आई और कह गए वमल कल्ब वल खिंजीर इल्ला इलाहुना, कि ये कुत्ता भी हमारा रब है, जालिमों ने कह दिया और खिंजीर भी, क्योंकि इसमें भी हमें अनवारे इलाही नजर आते। जिसको रब की पहचान हासिल नहीं हुई ये जालिम हमेशा दुनिया में जलील होता है और आखिरत में भी जलील होगा अगर तौबा नहीं करता। अल्लाह की पहचान तो सबसे पहले हासिल की जाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत सबके खालिक व मालिक हैं, मुकादर मुतलक हैं, सातों आसमान और जमीनों के खालिक व मालिक हैं और अल्लाह जलाल अर्श पर मुस्तवी हैं। उसकी शान जिस तरह अजीम है, उसकी आजमत यह है कि वो जात के एतबार से अर्श पर है लेकिन उसका इल्म और कुदरत दुनिया के जर्रे जर्रे में है। सही मुस्लिम की रिवायत है, आज एक नई मुसीबत आ गई कि किसी को किसी के अकीदे को छेड़ो ना और अपना अकीदा छोड़ो ना, ये भी जाहिलों की खड़ी हुई बात है। सहाबी कहते हैं मैं अपनी लौंडी को आजाद करना चाहता हूं, फरमाया लाओ इसे। ऐन अल्लाह, सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के रसूल ने उससे पूछा, आपने फरमाया बताओ अल्लाह कहाँ है। फाशारत बियदिहा इला समा, उस लौंडी ने कहा, काले रंग की लौंडी ने, कि अल्लाह आसमानों में। आपने दूसरा सवाल किया, मन अना, मैं कौन हूं। वो कहने लगी अंत रसूलुल्लाह, आप अल्लाह के रसूल हैं। दो सवाल और दो जवाब, अल्लाह कहाँ है, क्या इसको पता है इसका मालिक कहाँ है, क्या इसको पता है कि क़यामत तक के लिए पैगंबर और हादी और मुर्शिद और आइडियल रोल मॉडल कौन है। दोनों जवाब सही दिए। आपने फरमाया इत्तिक़ा फ़इन्नहा मुमिना, जाओ इसे आज़ाद कर दो, ये मोमिना है। पता ये चला सही मुस्लिम की रिवायत से, मोमिन वो होता है जो अल्लाह को ज़ात के एतबार से आसमानों में मानता। इसलिए तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह कहा करते थे, मन लम युकिर अन अल्लाह अलल अर्श फकद कहर, जो इकरार नहीं करता कि अल्लाह अर्श पर है उसने तो कुफर किया है। लिअन अल्लाह सुब्हानहु व तआला यकूल अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा व अर्शहु फौक सब्अ समावाति, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में कहा है कि रहमान अर्श पर मुस्तवी हुआ और अर्श सातों आसमानों के ऊपर है।
और दूसरा कौल भी इमाम अबू हनीफा का है, मन अनकर अन अल्लाह फिस्समा फकद कफर, जिसने इनकार कर दिया कि अल्लाह आसमानों में नहीं है उसने तो कुफर किया। अल्लाह हमें अपना सही तआरुफ नसीब फरमाए, और सही तरीन तआरुफ अगर अल्लाह जुल जलाल का और उसके महबूब का पेश करने वाली कोई किताब है तो उसको कुरान कहते हैं, उसको अल्लाह के रसूल के फरामीन पर मुश्तमिल हदीस की किताबें कहते हैं। आप सही बुखारी पढ़िए और सही मुस्लिम पढ़िए और दीगर सही हदीसों की किताबें पढ़िए, तब जाके आपको अपने रब की सही मारिफत मिले। ऐसे बदबख्त भी आए जब किसी से कहा गया कि अल्लाह सुभाना हुआ ताला तो बुलंद है, आसमानों पर है, तुम कहते नहीं हो सुभान रब्बी आला, लेकिन जिनकी किस्मत जो है वो बद हो जाए, अल्लाह ने फैसले कर दिए हो, वो जालिम कहता है फिर क्या हुआ, मैं सुभान रब्बी आला नहीं कहूंगा, मैं कह दूंगा सुभान रब्बी असफल, मैं निचले रब की पाकी बयान करता हूँ। वलियाज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वा अतूबु इलैह। आज दुनिया के अंदर यही सबसे बड़ा मसला है कि हकायक की दुनिया में एक कदम रखना पसंद नहीं करता। इस अर्श के बारे में अल्लाह के रसूल ने 10 ऐसी हस्तियों का तज़किरा किया है जो दुनिया के कठिन जिंदगी गुजारने के बाद कब्र से होते हुए जब कयामत की हौलनाकियों में कदम रखेगा तो मेरा मालिक इन 10 से 11 लोगों को अपनी मोहब्बत से महरूम नहीं करेगा। वो कौन से खुश नसीब हैं, सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लि यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु। एक हदीस में 7 लोगों का तज़किरा है जिनको अल्लाह अपने अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। अल इमामुल आदिल, अदल करने वाला बादशाह, व शाबुन नशा फी इबादतिल्लाहि अज़्ज़ा व जल, ऐसा नौजवान जो अपनी जिंदगी को अल्लाह की इबादत में जवानी को गुजारता है। वरजुलुन कल्बुहु मुअल्लकुन बिल मसाजिद, जिस इंसान का दिल मस्जिद से लगा हुआ है, मस्जिद से मोहब्बत करता है। वरजुलान तहाबा फिल्लाह इज्तमा अलैहि व तफर्रका अलैहि, चौथा वो खुश नसीब जिसकी मोहब्बत किसी इंसान से है तो अल्लाह की रजा के लिए है। वरजुलुन دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله, पांचवा वो खुश नसीब जिसको इस अर्श का साया मिलेगा जिसको कोई औरत बुराई की दावत दे तो वो कहे मैं तो अल्लाह से डरता हूँ। ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, और छठा वो इंसान जिसको अर्श का साया मिलेगा जो दाएं हाथ से सदका करता है रब की रिजा के लिए लेकिन रियाकारी और शोहरत नहीं चाहता, उसके बाएं हाथ को भी पता ही नहीं चलता। और सातवां खुश नसीब वरजुलुन ज़िक्रल्लाहा खालियन फ़फ़ाज़त ऐनाहु, जो अकेला बैठ के अल्लाह की याद में आंसू बहा लेता है। ये इस कदर कीमती आंसू है कि अल्लाह इसे अपने अर्श का साया नसीब फरमाए। और आठवां खुश नसीब वो इंसान है, मन महा अन गरीमी औ अफा अन्हु अज़ल्लहुल्लाहु यौमल क़ियामा फी ज़िल्लि अर्शी, जो शख्स किसी का कर्ज दूर कर देता है या किसी का कर्ज माफ कर देता है अल्लाह उससे भी अपने अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। नौवां वो खुश नसीब है, मन अंदर मुअस्सिरन अव वदअ लहु, जो किसी तंग दस्त को माल देकर फिर मोहलत देता है या उससे तंग दस्ती ही दूर कर देता है। अदल्लाहुल्लाहु यौमल क़ियामा, अल्लाह क़ियामत के दिन उसे अपना अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। और दसवां वो इंसान है, मन अदल्ला रअस गाज़िन अदल्लाहुल्लाहु यौमल क़ियामा, जो एक शख्स गाजी को साया मुहैया करता है, मुजाहिद के लिए साये का बंदोबस्त करता है, अल्लाह जलाल कयामत के दिन उस इंसान को भी अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। 11वां वो खुश नसीब है,
رَجُلٌ يُجَاهِدُ بِنَفْسِهِ وَمَالِ, جو اللہ کی راہ میں اپنے مال سے اور اپنی جان سے جہاد کرتا ہے پھر شہید ہو جاتا ہے. فَذَلِكَ الشَّهِيدُ الْمُمْتَحَنْ فِي خَيْمَةِ اللَّهِ تَحْتَ عَرْشِ فِي خَيْمَةٍ تَحْتَ الْعَرْشِ, یہ اللہ کے عرش کے نیچے یہ شہید ایک خیمے میں ہوگا اور بارواں وہ خوش نصیب ہے. غل المؤمن یوم القیامة صدقته, جو صدقہ کرنے والا ہے اللہ ذوالجلال کا یہ پیارا بندہ قبر سے نکلے گا دھوپ اس کو نہیں لگے گی, اس کا صدقہ ہی اس کا سایہ بن جائے گا اور اسی طرح اسی چھتری اور امبریلا کے نیچے اللہ کے عرش میں پہنچنے والا ہے. آئیے ان ہستیوں کے بارے میں کچھ تفصیلات سنیے. عادل بادشاہ, جوانی خوبصورت عبادت میں گزارنے والا, مسجدوں سے محبت کرنے والا, اللہ کے لیے کسی سے محبت اور تعلق استوار کرنے والا, برائی کی دعوت ملنے پر اللہ کے خوف کو پیش کرنے والا اور دور رہنے والا, اور صدقہ خفیہ کرنے والا اور شہرت اور ریاکاری سے بچنے والا, اور ساتواں اکیلا بیٹھ کے اللہ کے سامنے رونے والا, اور آٹھواں جو لوگوں کا قرض اتار دے یا دے کر معاف کر دے, اور نواں تنگ دست کی تنگ دستی کو دور کرنے والا یا مہلت دینے والا, اور دسواں جو غازی کے لیے سائے کا بندوبست کرتا ہے, اور گیارہواں جو اللہ کی راہ میں شہید ہوتا ہے, اور بارہواں شخص جو صدقہ کرنے والا ہے. الامام العادل, عدل و انصاف کرنے والا بادشاہ اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا. عدل یہ وہ منہج ہے جو ہر مسلمان کا منہج ہونا چاہیے. تین باتوں میں عدل, جب بھی بات کرو عدل کی کرو, وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا, جب بھی فیصلہ کرو عدل کا, وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, جب بھی کسی سے نفرت بھی کرو محبت بھی کرو تو عدل کی بنیاد پہ. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا, کسی قوم کی مخالفت کی وجہ سے عدل نہ چھوڑو. یہ وہ منہج ہے جو قرآن نے دیا ہے, جس قوم کا یہ منہج بن جائے وہ قوم کبھی ذلیل و رسوا نہیں ہوتی. عدل و انصاف اتنی بڑی صلاحیت ہے, اللہ عز و جلال نے اس لیے عدل و انصاف اختیار کرنے والوں کو اتنا پسند کیا ہے کہ جہاں اپنی گواہی دی ہے وہاں اللہ مالک الملک نے عدل و انصاف اختیار کرنے والوں کی گواہی کو بھی اپنی گواہی کے ساتھ ملا کے قرآن بنا کے پیش کر دیا. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللہ نے بھی گواہی دی ہے کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, فرشتے بھی یہی گواہی دیتے ہیں, اور پھر علم والے 7.5 سے 8 ارب لوگ دنیا میں ہیں اس وقت, کچھ 6 ارب تو ہیں ہی کافر, باقی 1.5 ارب میں کتنے لوگ علم والے ہیں. پھر علم والوں میں بھی عدل و انصاف پہ قائم رہنے والوں کی گواہی کو اللہ نے اپنی گواہی کے ساتھ پیش کیا. اس قدر یہ عظیم صفت ہے, کسی بندے کی زبان پہ عدل آ جائے, اس کے اعمال عدل کے مطابق ہوں, اس کی محبت و نفرتوں کا معیار عدل بن جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث لا ترد دعوتهم, تین ایسے خوش نصیب ہیں اللہ ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا. دعوت الصائم حتی یفطر,
रोज़ा रखने वाला जब तक रोज़ा इफ्तार न कर ले जो दुआ करेगा अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करते। और दूसरा वल इमामुल आदिल, अदल करने वाला बादशाह अगर दुआ करता है अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करते। वदावतुल मज़लूम, और मज़लूम की आहो बुका को भी अल्लाह रद्द नहीं करते। इतनी अजीम सिफत है जिस वजह से अर्श का साया मिलने वाला है। इन्नल मुक्सितीन अला मनाबिग मिन नूर अन यमीनिर रहमान व किल्ता यदैही यमीनुन الذين يعدلون في حكمهم واهليه وما ولوا। इंसाफ करने वालों को क़ियामत के दिन अल्लाह दाई जानिब नूर के मिंबरों पे बिठाएंगे। ये कौन है नूर के मिंबरों पे बैठने वाली हस्तियां जो अपने फैसलों में भी अदल, अपने घर वालों के मामलात में भी अदल, और जो जो जिम्मेदारियां उनके सुपुर्द की गई उनमें भी अदल को इख्तियार करते हैं। ये तीन काम करने वाले क़ियामत के दिन अल्लाह जलाल इनके लिए नूर के मिंबर बनाएंगे जिन पे इनको बिठाया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था यही लोग ही कामयाब और कामरान होने वाले हैं। सलासुन मुंजियात, तीन चीजें निजात देने वाली हैं। खशियतुल्लाह फिस सिर वल अलानिया वल अदल फिल गज़ब वर रिदा, एक अल्लाह का खौफ खलवत में भी और जलवत में भी, और दूसरा अदल व इंसाफ। आप गुस्से में हैं या आप राजी हैं, अदल को न छोड़िए। और ये सिर्फ जिसके अंदर आ जाए अल्लाह जलाल उसे कभी नाकाम नहीं होने देते, वो दुनिया और आखिरत में कामयाब होने वाला। वल्कस्तु फिल फक्र वल गिना, और तीसरी चीज मियाना रवि इख्तियार करना। ना फजूल खर्च है ना बखील है, मियाना रवि से अपनी जिंदगी गुजारने वाला ये भी नाकाम नहीं होता। वशाब नशा बिइबादतिल्लाहि अज़्ज़ा वजल, दूसरा खुश नसीब जो नौजवान अल्लाह की इबादत में गुजारता है अपनी जवानी को। कैसा नौजवान, कैसी उसकी इबादत। ये 12 साल का बच्चा अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास सैयदुल मुरसलीन के साथ बैठा हुआ है रज़ियल्लाहु अन्हु, और सैयदुल मुरसलीन इस नौजवान को नसीहत कर रहे हैं। अला उअल्लिमुका कलिमा احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك। ए नौजवान तुम इन कलिमात को याद कर लो, अल्लाह तेरी हिफाजत फरमाएंगे। तू इनकी हिफाजत कर ले, जहां भी तुम होगे अल्लाह की रहमत के साए में होगे। गिनती के चार कलिमात अल्लाह के रसूल ने सिखाए, फरमाया إذا استعنت فاستعن بالله وإذا سألت فاسأل الله। बेटा जब भी तुमने सवाल करना है तो उस हस्ती को जो किसी के सवाल को रद्द नहीं करती वो अल्लाह की जात है। तुमने मदद तलब करनी है तो उस हस्ती थे जिसकी मदद आ जाए तो दुनिया की किसी मदद की जरूरत नहीं है, वो अल्लाह की जात। और तीसरा कलिमा وعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك। बेटा तीसरी बात यह है, यकीन कर लो सारी दुनिया जमा हो के तुझे नफा देने की बात करे तो नफा तुम्हें कभी नहीं मिलेगा जब तक तेरे रब का फैसला नहीं। ولو اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك। अगर सारी दुनिया इस बात पे जमा हो जाए, बेटा ये चौथी बात है, सारी दुनिया जमा हो जाए कि तुम्हें नुकसान पहुंचाना है तो बेटा तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचेगा जब तक तेरे रब का फैसला नहीं होगा।
अल्लाह पर यकीन, अल्लाह जुलजलाल पर एतमाद, अल्लाह पर तवक्कुल, उसी से ही मदद मांगना, अपनी तमाम तमन्नाओं का रुख उसी की तरफ करना, ये वो नौजवान है जिसको अल्लाह अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। और इफ्फत और पाकदामनी को इख्तियार करने वाला नौजवान जिसको अल्लाह अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया, या माशर शबाब कुरैश, ए कुरैश के नौजवानों की जमात, इहफ़ज़ू फुरूजकुम, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, ला तज़नू, जिना न करना, और याद रखना, मन हफ़िज़ फ़र्जहू फ़लहुल जन्ना, जिसने अपनी शर्मगाह की हिफाजत की उसके लिए अल्लाह ने जन्नत रखी है। दूसरी रिवायत के अल्फाज हैं, या फितियान कुरैश, ए कुरैश के नौजवानों, ला तज़नू, जिना के करीब न जाना, और जान लो, मन सलीम लहू शबाबुहू मिन अज़्ज़िना, जिसने जवानी में अपने आप को इस तरह के कामों से बचा लिया, अल्लाह ने उसके लिए जन्नत का इनाम रखा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी हदीस में फरमाया था, उस्तुकु इदा हद्दस्तुम, ए लोगो बात करो तो सच बोला करो, उस्तुकु इदा हद्दस्तुम वअद्दु इदा तुमिन्तुम, अमानत तुम्हारे पास रखी जाए तो उसमें खयानत ना किया करो, वअउफु इदा आहदतुम, वादे करो तो वादे पूरे किया करो, और ये भी फरमाया वहफ़ज़ू फ़ुरूजकुम, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करो, वकुफ़ू अईदियकुम, और अपने हाथों को बुराइयां करने से और तकलीफ देने से बचा लिया करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, अगर तुम ये काम कर लोगे तो तदखुलून जन्नत रब्बिकुम, तुम अपने रब की जन्नत में दाखिल हो जाओगे। एक नौजवान अल्लाह के रसूल के पास आके कहता है, इज़्ज़न लिया रसूल अल्लाह बिज़्ज़िना, अल्लाह के रसूल मुझे बदकारी की इजाज़त दे दीजिए। सहाबा गुस्से में आए, क्या कह रहे हो और किस हस्ती को कह रहे हो? सैयदुल मुरसलीन ने गिनती के 5 सवाल किए, नब्बास इंसान आज भी नब्ज देख के बुराई बीमारी को डायग्नोज कर लेता है, आपने सिर्फ इतना पूछा, अतुहिब्बुहु लिउम्मिक, पसंद है कि तुम्हारी वालिदा गिरामी से कोई ऐसी ज्यादती करे? قال لا والله يا رسول الله جعلني الله فداك, मैं आप पे कुर्बान हो जाऊं, अल्लाह की कसम मैं तो नहीं चाहता। आपने फरमाया वलन्नासु युहिब्बून लिउम्महातिहिम, लोगों की भी इज्जतें हैं, वो भी नहीं पसंद करते कि उनकी माओ से ज्यादती हो। फिर दूसरा सवाल किया, वलन्नासु युहिब्बून लिबनातिहिम, लोग भी अपनी बेटियों के बारे में ये पसंद नहीं करते। वलन्नासु युहिब्बून लिअख़वातिहिम, लोग भी अपनी बहनों के बारे में ये पसंद नहीं करते। वलन्नासु युहिब्बून लिअम्मातिहिम, वलन्नासु युहिब्बून लिखालातिहिम, लोग भी अपनी खालाओं और पुप्पों के बारे में ये तसव्वुर नहीं कर सकते। फिर आपने उसके कंधे पे हाथ रख के ये दुआ की थी, अल्लाहुम्मा उफिर ज़म्बा, अल्लाह इसके गुनाहों को माफ़ फरमा दे, वतहिर क़ल्बा, और इसके दिल को इस तरह के तसव्वुरात से पाकीज़ा बना दे। अल्लाह के रसूल की ये दुआ, जिसके नतीजे में क्या हुआ, फलम यल्तफित बाद ज़ालिका इला शय, फिर पूरी जिंदगी उसने किसी की तरफ आंख उठा के नहीं दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाबुन नशा बिइबादतिल्लाह, जो इस तरह की जवानी गुजारता है जो अल्लाह की इबादत मुतसव्विर हो, ये अल्लाह की अर्श के साए में हो। और दो लोग जो आपस में मुहब्बत करते हैं, अल्लाह की रिजा मकसूद हो। आवाज आएगी कियामत को, अयनल मुतहर्रबून फी जलाली अल्यौम उज़िल्लुहुम फी ज़िल्ली यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्ली, कहाँ है मेरे नाम पे मोहब्बत करने वाले, कहाँ है मेरे नाम पे एक दूसरे से मुलाकात करने वाले,
कहाँ है मेरी वजह से एक दूसरे के साथ मिल बैठने वाले, कहाँ है एक दूसरे को नसीहत करने वाले, कहाँ है एक दूसरे पे अल्लाह की रजा के लिए खर्च करने वाले। इन पांच लोगों के बारे में हदीस के अल्फाज है, वजबत मुहब्बती, आज मेरी मोहब्बत इनके लिए वाजिब हो गई है, जो मेरे लिए मोहब्बत करते, मेरे लिए मिलते बैठते खर्च करते और एक दूसरे को दीन की नसीहत किया करते। चौथा इंसान जिसका दिल मस्जिद के साथ लगा हुआ है, हैरानगी की बात है, दुनिया का बड़े से बड़ा अफसर घर से निकलता है तो गाड़ी झंडे वाली उसके साथ होती, जो घर से मस्जिद की तरफ निकलता है अल्लाह का एक नूरानी फरिश्ता एक झंडा लेके उसके साथ निकलता है। जब तक वो मस्जिद में नमाज पढ़ के घर वापस नहीं चला जाता, अल्लाह का नूरानी फरिश्ता झंडे के साथ उसके साथ ही रहता है। ये कितना खुश नसीब इंसान है कि घर से कदम निकालता है मस्जिद की तरफ, उठने वाला हर कदम दस नेकियों का बायस बनता है, जमीन पर रखता है दस नेकियों का बायस बनता है। जब मस्जिद में पहुंचता है कुछ सीखता और सिखाता है, घर वापस आता है अल्लाह इसे हज का सवाब अता कर देते हैं। वह हुआ बिमंजिलतिल मुजाहिदी फी सबीलिल्लाह, रहता अपने ही गांव शहर महल्ले बस्ती में है, लेकिन अल्लाह इसका नाम उस लिस्ट में शामिल कर देते हैं जो मैदान जिहाद में जिहाद करने वाला है। ये सारी फजीलत उसे मिलती है तो उसका सबब क्या है? उसका दिल मस्जिद के साथ लगा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पांचवी बात बताई, बुराई की दावत मिलने पर कहता है नहीं, मैं अल्लाह से डरता हूं। सुफियान इब्न उयैना रहिमहुल्लाह इसलिए फरमाते हैं, अजहलुन्नास मन तरक मा यअलम, दुनिया में सबसे बड़ा जाहिल देखना है तो वो शख्स है जिसको पता है लेकिन अमल नहीं करता। वो अलमुन्नास मन अमिल मा यअलम, दुनिया में सबसे बड़ा आलिम देखना है तो उसे देख लो जिसको जो पता है उस पे अमल करता है। वअफ़ज़लुन्नास अख्शाहुम लिल्लाह, और कायनात में सबसे बड़ी फजीलत अल्लाह उसको अता करते हैं जो सबसे ज्यादा अल्लाह का खौफ रखने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छठी बात भी बयान की, जो सदका खुफिया करता है अल्लाह उसको भी अर्ज का साया देगा। ये सदका ईमान की दलील भी है, ये काबिल रश्क इंसान को बना देता है, इससे इंसान के गुनाह मुआफ होते हैं। और आप सुन के परेशान होंगे, सदका करने से 70 शैतानों के मुंह बंद हो जाते हैं और सदका करने से गुनाह इस तरह धुल जाते हैं जिस तरह पानी डाल के आग खत्म कर दी जाती है। सदके से इंसान को बुरी मौत से बचाया जाता है, अल्लाह का गुस्सा ठंडा हो जाता है, इंसान की कब्र भी ठंडी हो जाएगी और हशर को भी इंसान अपने सदके के साए में चल के अल्लाह के आरज के साए में पहुंच जाएगा। और सातवां इंसान अल्लाह जलाल के खौफ से आंसू बहाने वाला, अल्लाह की याद में वक्त गुजारने वाला, अल्लाह के जिक्र को अपने दिल के इत्मीनान समझने वाला, इसको भी अल्लाह अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। अल्लाह जलाल ऐसे आमाल की तौफीक दे जिससे उसके अर्श का साया नसीब हो। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أما بعد। आठवां खुश नसीब वो है जिसको अल्लाह ने दिल दिया है, इतना बड़ा दिल कि वो शख्स किसी को कर्ज देता है। रिवायत तो बताती है कि सदके का अजर तो 10 गुने हैं और कर्ज देने वाले को अल्लाह 18 गुने अजर देते हैं। अगर वो किसी को कर्ज देता है और कर्ज मुआफ कर देता है, या किसी से उसने कर्ज लिया है और कर्ज उतार देता है, अल्लाह जलाल इसको भी अपने अर्श का साया नसीब फरमाएंगे। और नौवां इंसान वो है, मनाम दोनों मुआसिरन, सही बुखारी की रिवायत, एक शख्स को लाया गया जिसकी कोई नेकी नहीं थी,
फरिश्तों ने कहा इसकी एक नेकी है अल्लाह। पूछा गया कौन सी नेकी है? कहा ये लोगों को कुछ माल दिया करता था और ढील दिया करता था, वो कहते थे हमारे पास अभी नहीं है तो ये ढील दे देता। तो अल्लाह हज़रत जलाल ने फरमाया नहनु अहक्कु मिन्हु, हम ज्यादा हक रखते हैं कि यही काम करें, जाओ इसी नेकी की वजह से मैं भी इससे तजावुज करता हूं, इसे जन्नत ले जाओ। इस नेकी की बदौलत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने उसे जन्नत अता कर दी। अल्लाह अज़्ज़ल जलाल से दुआ है मौलाए करीम ऐसा ईमान दे जो तुझे पसंद आ जाए और ऐसे कौलो अमल अता फरमा जो तेरी रजा का बायस बनाए। अल्लाह तेरी रहमत के बगैर, तेरी तौफीक के बगैर कोई गुनाहों से नहीं बच सकता, सबको गुनाहों से महफूज फरमा। मौलाए करीम जो बीमार हैं उनको सेहत याब फरमा, जो किसी भी गलत राह को इख्तियार करने वाले उन्हें सिरात मुस्तकीम नसीब फरमा। जिस तरह तेरे घर में जमा होने वाले ये रोशन चेहरे जमा होते हैं, मौलाए करीम इन्हें जन्नतुल फिरदौस में भी जमा फरमा और अपने महबूब की रिफाकत और अपने दीदार का मुस्तहिक बना। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।